بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين. جام صاحب آپ نے ابھی بات کی کہ پہلے والے جو آئے وزیر اعظم یا ملک کے سربراہ تو انہوں نے وہ توجہ بلوچستان کو نہیں دی جو دینی چاہیے تھی. اس کی بہت بڑی وجہ ایک ہمارے سسٹم جو پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے اس کے اندر ایک اس میں آپ کو نظر آتی ہے کہ کیوں انہوں نے بلوچستان کو توجہ نہیں دی. اگر میں بھی آؤں پرائم منسٹر بنوں اور میرا صرف مطلب یہ ہو کہ میں الیکشن صرف جیتنی ہے اور میں وہ ہر وہ کام کروں الیکشن جیتنے کے لیے تاکہ میں پھر سے پرائم منسٹر بن جاؤں, تو میں واقعی بلوچستان کے اوپر اتنا ٹائم نہیں گزاروں گا, کیونکہ بلوچستان سے تو میں الیکشن نہیں جیتنے لگا. تو میں یہ سوچوں گا کہ بجائے بلوچستان میں جانے کے لیے میں کیوں نہ لندن میں جا کے اپنا اس گرمیاں گزاروں اور ہیریٹس میں شاپنگ کروں. تو میں جو اتنی محنت سے میں نے کرپشن کا پیسہ بنایا ہوگا وہ میں وہاں خرچ کروں بجائے میں یہاں کے بلوچستان میں آپ کی ٹائم سپینڈ کروں. تو لہٰذا ایک نواز شریف نے 24 لندن میں ٹرپس کی اپنے دور میں, 22 پرائیویٹ ٹرپس تھیں, 22 بھی نہیں بلکہ 23, ایک دفعہ آفیشیل ٹرپ, 23 وہ پرائیویٹ ٹرپس کرنے گیا لندن. تو بلوچستان تو میرے خیال میں وہ دو دفعہ بھی نہیں آیا, اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ وہ 10 گنا زیادہ دفعہ بلوچستان سے ہیریٹس میں شاپنگ کر رہا تھا. اور دوسرا آصف زرداری, اس نے 51 دبئی کی ٹرپس کی, میرے خیال میں ایک دفعہ بھی یہاں نہیں آیا ہوگا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے لیے جس کی وجہ سے آج پاکستان ادھر نہیں پہنچا جدھر پہنچنا چاہیے تھا, کیونکہ وہ ان کے مقاصد اور تھے. اگر کوئی پاکستان کا سوچے گا وہ ضرور بلوچستان کا سوچے گا, اگر وہ کوئی الیکشن کا سوچے گا, اگر وہ الیکشن کا سوچے گا تو وہ سوچے گا کہ فیصل آباد ڈویژن, صرف فیصل آباد ڈویژن میں بلوچستان سے زیادہ نیشنل اسمبلی کی سیٹس ہیں, تو وہ وہیں توجہ دے دے, وہ پاس بھی ہے. تو یہ ہماری بدقسمتی سے جس طرح ہمارا ملک ایوالو کیا ہے, یہ بہت بڑی ہماری, اگر آپ دیکھیں کہ ہمارے علاقے پیچھے رہ گئے ہیں. اب فاٹا سارا قبائلی علاقے کے اندر جس طرح بلوچستان کی ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میننگ کہ کتنا انسانوں کے اوپر پیسہ خرچ کیا گیا, تو آپ دیکھیں گے یہ سارے علاقے پیچھے رہ گئے. ناردرن ایریاز ہمارے, ادھر کسی نے توجہ نہیں دی کیونکہ ادھر سے بھی الیکشن کسی نے نہیں جیتنا تھا. تو وہ صرف ان ایریاز کو دیکھتے تھے, وہ کیلکولیٹ کرتے تھے کہ 5 سال میں میں یہ علاقے ادھر میں پیسہ خرچ کروں, ادھر سے میں جیتوں گا, پھر واپس وزیر اعظم بن جاؤں. تو ہماری بڑی بدقسمتی ہے, لیکن یہ ریئلائز نہیں کرتے کہ اگر وہ سارے پاکستان کے اوپر توجہ دیتے تو وہ شاید ابھی بھی وزیر اعظم بنے رہتے, کیونکہ ملک سارا اکٹھا ملک اٹھتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ایک چھوٹا سا علاقہ اٹھ جائے اور باقی ملک پیچھے رہ جائے. ملک قومیں ترقی اس طرح کرتی ہیں کہ وہ ہر قوم, مثلا بلوچستان میں کوئی ایڈوانٹیج ہے, یہاں کے آپ کی مدنیات سب سے زیادہ ہیں, پنجاب میں گندوں میں وہ بریڈ باسکٹ ہے, کراچی سندھ جو ہے کراچی ہمارا فائنینشیل کیپٹل ہے, ناردرن ایریاز وہ ٹوریزم کے لیے اور پھر پختونخوا میں ٹوریزم. تو ہر علاقے کی مختلف چیزیں ہوتی ہیں. تو ملک کیسے آگے بڑھتا ہے؟ جب سارا ملک مل کے مختلف جو ایڈوانٹیجز مختلف علاقوں کے ہوتی ہیں وہ سب ملا کے ملک اوپر اٹھ جاتا ہے. تو جب آپ توجہ نہیں دیتے ملک کی طرف تو آپ چھوٹے تھوڑے تھوڑے علاقے آپ پیسہ خرچ کر دیتے ہیں, وہ تھوڑا آگے چلے جاتے ہیں, لیکن ملک آگے نہیں جاتا. تو بلوچستان میں نے ہمیشہ یہ سوچا تھا کہ اللہ نے جب بھی ہمیں موقع دیا تو ہم بلوچستان کے اوپر اس لیے توجہ دیں گے کہ بلوچستان جب اٹھے گا, جب بلوچستان میں امن ہوگا, جب بلوچستان کے لوگ یہ سمجھیں گے کہ ہمارا بھی پاکستان ہے, یہ پاکستان, اس کے لیے ہمیں بھی لڑ مرنا چاہیے, کیونکہ یہ پاکستان ہمارا بھی سوچتا ہے, ہماری بنیادی ضروریات کا یہ پاکستان سوچتا ہے, ہماری مشکلوں کا یہ سوچتا ہے. تو تب بلوچستان کے لوگوں کو کبھی فکر نہیں ہمیں ہونی چاہیے تھی کہ انسرجنٹس آ گئے ہیں یا یہ جو
तहरीक में लगे हुए हैं। मैं वैसे सोच रहा हूँ इनसे भी बात करने का कि ये हो सकता है कि इनको पुराने ज़माने में रंजे हों और इस्तेमाल भी हों दूसरे मुल्कों से, हिंदुस्तान इनको इस्तेमाल करे इंतशार फैलाने के लिए, लेकिन अब तो वो नहीं है हालात। कभी भी बलूचिस्तान की तारीख में एक फेडरल गवर्नमेंट जो कि बड़े मुश्किल माशी हालात से निकल रही थी, और अभी भी अल्लाह का शुक्र है हमारे हालात अभी बेहतर हैं, लेकिन वो हालात नहीं कि हम इतना ज़्यादा बलूचिस्तान को पैसा दे सकें फेडरल पीएसडीपी से, जबकि इतनी ज़्यादा हमारे ऊपर पंजाब में और पंजाब के लोग सबसे बड़ा सूबा है वहाँ से बड़ी डिमांड्स हैं, सारे पाकिस्तान से डिमांड्स हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा पैकेज हमने बलूचिस्तान को इसलिए दिया कि हमारा ख्याल है कि बलूचिस्तान के लोगों से वाकई इंसाफ नहीं हुआ, वो पीछे रह गए, और बलूचिस्तान से सेंटर ने भी इंसाफ नहीं किया और बलूचिस्तान के अपने सियासतदानों ने भी उससे इंसाफ नहीं किया। जो पैसा आता भी था मेरे ख्याल में वो भी सही तरह नहीं लगा, और वो लोगों ने अपनी ज़ात के ऊपर वो पैसा खर्च किया होगा, लेकिन बलूचिस्तान के लोगों के लिए जो पैसा जाना चाहिए था, इसलिए वो जो सारा एक एहसास महरूमी फैलनी शुरू होगी बलूचिस्तान में, ये कभी ना फैलती अगर बलूचिस्तान के लोग भी जो अपने पॉलिटिशियंस थे वो भी अपना सही माने में अंदर जो भी पैसा मिलता था वो सही माने में खर्च करते। तो मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि एक तो हमने सबसे बड़ा अपना पैकेज दिया फेडरल गवर्नमेंट ने बलूचिस्तान को, लेकिन मैं सिर्फ ये गवादर के लिए जो हमने कोशिश की अब तक, और ये अभी शुरुआत है, इंशाल्लाह ये बढ़ती जाएंगी। एक तो हम डीसेलिनेशन प्लांट के ऊपर पूरी अब कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी एक लगे, चाइनीज़ के साथ मिलके भी एक 300 बेड का टीचिंग हॉस्पिटल बन रहा है। ये टीचिंग हॉस्पिटल ज़्यादा ज़रूरी होता है, इससे फिर आपके डॉक्टर्स भी ट्रेन होते हैं यहाँ, आपकी नर्सेज भी ट्रेन होती हैं, तो वो सिर्फ यही नहीं कि हॉस्पिटल इलाज करता है, वो ट्रेन भी करता रहता है। उसके बाद फिर जो जाम साहब ने भी बात की कि ये जो बाहर से बड़े बड़े ट्रॉलर्स आते हैं और हमारे सदियों से यहाँ लोग, उनकी सिर्फ रोज़गारी है कि समुंदर में मछलियाँ पकड़ें, और ये बड़े बड़े ट्रॉलर्स आते हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता जो इनका रोज़गार है वो देखते हैं कि कम होती जाती हैं मछलियाँ। तो हमने अब पूरी तरह ये जो बड़े बड़े फॉरेन ट्रॉलर्स आते हैं इनके ऊपर हमने पूरा बैन लगा दिया, और वो जो चाइनीज़ ट्रॉलर की मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि कोई चाइनीज़ गवर्नमेंट हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, उनको कोई इस चीज़ में बुरा नहीं होगा कि कोई इलीगल गैर कानूनी तौर के ऊपर आ यहाँ फिशिंग करे, उनको कोई नहीं होगा। हम पाकिस्तानी कोई चीज़ चाइना में इलीगल करे तो चाइनीज़ उसको सजा देते हैं, और हाँ कहीं भी दुनिया में कोई करे जो भी कानून तोड़ता है उसको सजा मिलनी चाहिए, तो मेरे उसका उनको कोई इतराज़ इसका नहीं होना चाहिए। लेकिन ये मैं आपको श्योर कर देता हूँ कि अपने ये जो मेहनत कश लोग जो बड़ी मुश्किलों से अपनी रोज़ी कमाते हैं, हम आपको पूरी तरह प्रोटेक्शन देंगे। एक हमने कर्ज़े दिए हैं कामयाब जवान में, हमने 10 अरब रुपए के कर्ज़े कामयाब जवान प्रोग्राम में, और मैरीटाइम जो हमारी मिनिस्ट्री है इन्होंने मिल के प्रोग्राम बनाया हुआ है कि मछलियों पकड़ने वालों की जो इनकी किश्ती हैं उनको अपग्रेड करना, इनका जो भी ये इस्तेमाल करते हैं मछली पकड़ने के लिए उन सारी चीज़ों को अपग्रेड करना, तो उसमें से अब तक हमने 10 अरब रुपया हमने एलोकेट किया था, उसमें से 5 अरब रुपया हम खर्च कर चुके हैं कि मछलियाँ पकड़ने वालों के लिए कर्ज़े दे चुके हैं। फिर हम ये भी हमने फैसला किया था कि हम लो कॉस्ट हाउसिंग यानी हम सस्ते कर्ज़ों के ऊपर लोगों को देंगे ताकि लोग घर बना चुके। तो हमने एप्लीकेंट्स मांगे हैं, 4000 गवादर से हमारे पास एप्लीकेशंस आई हैं, इसमें से हमने अब 200 एकड़ ज़मीन की निशानदेही की है जिसमें से 2500 घर हम इंशाल्लाह बनाना शुरू करने लगे हैं। सो ये लो कॉस्ट हाउसिंग है। फिर हमने स्कॉलरशिप्स का प्रोग्राम रखा है कि यहाँ के लोगों के लिए हम स्कॉलरशिप्स दें, इन ये और ये एहसास प्रोग्राम के नीचे
जो हमारा बहुत बड़ा एहसास का प्रोग्राम है, उसमें अब तक हमने जो हमारे प्रोग्राम में जो हमने आइडेंटिफाई किए हैं वो 4,698 नौजवान हैं जिनको हम एहसास की स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं। और फिर हमारी ये कोशिश है कि जो कम्युनिकेशन, देखें सबसे बड़ा मसला ये बलूचिस्तान का है, कम्युनिकेशन इतना बड़ा इलाका है, आबादी फैली हुई है यहाँ, उनको पहुँचने के लिए कनेक्टिविटी का बड़ा इशू है। तो अब हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि 3G 4G जो कि इंटरनेट कनेक्टिविटी है वो आहिस्ता आहिस्ता हम बलूचिस्तान में सारी जगह फैला दें, ताकि लोगों के लिए उससे फ़ायदा ये होगा, आगे जाके लोग अपने घरों में बैठ के काम कर सकते हैं, ख्वातीन घर में बैठ के रोज़गार करवा सक अपना कमा सकती हैं। तो ये हमारा अगला है कि हम कवर करें, तकरीबन अब तक मेरे ख्याल में 40% तक हम पहुंच चुके हैं, यह हमारी कोशिश है, लेकिन हमारी हम पूरे बलूचिस्तान तक 3G 4G की कनेक्टिविटी इंटरनेट की करना चाहते हैं, जिससे बिल्कुल एक सारे इलाके के अंदर एक इंशाल्लाह हमारे यूथ के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएंगी। मैं आखिर में आप सबको एक चीज़ फिर से इस चीज़ का एहसास दिलवाना चाहता हूँ कि हमारी गवर्नमेंट हर साल हमारा इंशाल्लाह हमारी इकॉनमी जैसे जैसे उठ रही है, हमारी आमदनी जैसे जैसे बढ़ रही है, हम बलूचिस्तान के लिए, मैं जाम साहब आपको भी अशोर करता हूँ कि हम बलूचिस्तान के लिए हर साल अपनी कंट्रीब्यूशन बढ़ाते जाएंगे। और इसलिए बढ़ाते जाएंगे कि हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए ये ज़रूरी है कि बलूचिस्तान से जो एहसास महरूमी है, जो पीछे रह गई है, जो बाकी मुल्क आगे चला गया और जो बलूचिस्तान पीछे रह गया है, इंशाल्लाह हम पूरा ज़ोर लगाएंगे, हम भी आपके लिए करेंगे। और दूसरा, ये जो CPAC है, ये असल में सबसे ज़्यादा फ़ायदा CPAC का बलूचिस्तान को है। आप देखते रहेंगे कि जैसे जैसे यहाँ डेवलपमेंट होती जाएगी, जैसे जैसे यहाँ इन्वेस्टमेंट होती जाएगी, इंडस्ट्री आएगी यहाँ, तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा बलूचिस्तान के लोगों को होगा। और ख़ास तौर पर गवादर के लोग बड़े खुशकस्मत हैं, क्योंकि आपका बिल्कुल ये इलाका बदल जाएगा। और ये आप अपने जहन से निकाल लें कि अब ये होगी डेवलपमेंट, तो बोलो यहाँ के लोगों को कोई पूछेगा नहीं, क्योंकि ये लोग हमें कहते हैं सुई गैस जब निकली तो वो जो इलाके में लोग थे उनके ऊपर तो किसी ने कोई इन्वेस्टमेंट की नहीं, वो सारी पाकिस्तान में वहाँ से गैस निकल के सारे पाकिस्तान में गई, लेकिन वहाँ मुकामी लोगों को तो बहुत कम फ़ायदा हुआ। तो ये अब जो तारीख से हमने ये जो इस नाइंसाफ़ी से चीज़ सीखी कि आगे से ये अभी कभी नहीं होगा, सबसे पहले हम ये इंश्योर करेंगे कि मुकामी लोगों को पूरी तरह फ़ायदा हो। बहुत बहुत शुक्रिया।